जैसे ही कार्स ड्रैग रेस में लॉन्च होती हैं, तो उनके टायर श्रिंक होकर छोटे क्यों हो जाते हैं? दरअसल ड्रैगस्टर्स दुनिया की सबसे तेज चलने वाली मशीन्स में से एक हैं। इनकी पावर 12 फार्मूला 1 कार के बराबर है। इन कार्स में खास सॉफ्ट टायर्स लगाए जाते हैं, जिसमें बेहद कम एयर प्रेशर होता है, ताकि रोड पर जबरदस्त ग्रिप मिल सके। जब ये कार्स तगड़े टॉर्क के साथ लॉन्च होते हैं, तो टायर्स पर इतना प्रेशर पड़ता है कि वो 8 इंच तक श्रिंक हो जाती हैं। लेकिन मजेदार बात तो ये है कि जैसे जैसे स्पीड बढ़ती है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वजह से वही टायर्स एक्सपांड होने लगते हैं।